एक बार फिर आप लोगों को बहुत बहुत हार्दिक स्वागत अभिनंदन है दोस्तों। एक तरफ ईवीएम का मामला पूरे देश पर फैला हुआ है दोस्तों, वहीं पर कहा जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के वकील, अब आप दोस्तों विचार करिएगा, जब सुप्रीम यानी जज लोग यानी सबसे बड़ी जो अदालत है सुप्रीम कोर्ट, वहाँ के जज भानु प्रताप सिंह, महमूद प्राचा यानी ऐसे लोग, इस देश के हस्ती लोग ईवीएम पर सवाल खड़े कर रहे हैं, जेल तक जा रहे हैं, पूरे भारतवर्ष को जगा रहे हैं कि लोकतंत्र खतरे में है, यानी कि संविधान खतरे में है। दोस्तों आपको समझना होगा, आपको विचार करना होगा दोस्तों। एक समय जब ईवीएम आई थी दोस्तों, कांग्रेस के समय में जब ईवीएम आई थी, तो उसी समय भी बहन कुमारी मायावती ने ईवीएम का विरोध किया था। कांशीराम साहब ने भी ईवीएम का विरोध किया था। लोग कहते हैं बीएसपी कुछ नहीं करती है, नहीं बोलती है, केवल ट्वीट करती है। सबसे पहले बहन जी ने ही कहा था। लोग कह रहे थे बहन जी जब हारती हैं तब जो है ईवीएम का मैटर आता, लेकिन नहीं, उस समय भी कांग्रेस जब जीती थी तो पता चल गया था कि ईवीएम से हम जीत लेंगे। और जब कई बार शासन सत्ता कांग्रेस रहने के बाद वो भी तानाशाह हो गई दोस्तों कि अब मुझको कोई हरा नहीं सकता। वही ईवीएम पर भरोसा था दोस्तों, वही ईवीएम के लेकर कांग्रेस भी तानाशाह हो गई थी कि अब मुझे कोई हरा नहीं सकता दोस्तों। आज आवाज़ सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के वकील और बीएसपी सुप्रीमो बहन कुमारी मायावती आवाज़ उठा रही हैं, वहीं पर कांग्रेस के राहुल गांधी कभी ईवीएम के खिलाफ नहीं गए दोस्तों, कभी ईवीएम का विरोध नहीं किया दोस्तों। आप समझिए क्यों नहीं विरोध करना चाहिए ना। वहीं पर ईवीएम से बीजेपी सरकार 2 बार शासन सत्ता ली और वह भी कांग्रेस जैसे तानाशाह हो गई दोस्तों। किसानों को रौंदा जा रहा है, किसान की मांग अपने संवैधानिक ढंग से जा रहे हैं, उस पर जो है सरकार मरवा रही है। जबकि कह करके कि किसान की आय दुना करेंगे दोस्तों, वो कही हुई बात लेकर जा रहे हैं, उसके बाद भी किसान को मारा जा रहा है। 2 करोड़ नौकरी का वादा करके दोस्तों 1 साल में, वो भी युवाओं के संगे गला घोट किया गया दोस्तों। महंगाई चरम सीमा पर है, बेरोजगारी चरम सीमा पर है, इस पर कोई सवाल नहीं उठा रहा है दोस्तों। इस देश में जेपीटी इतनी ज़्यादा गिर गई है, बढ़ चुकी है दोस्तों कि क्या कहा जाए, कितने बड़े कर्ज इस देश पर हो चुके हैं। और यहाँ पर बीजेपी सरकार जो है तानाशाह हो चुकी है कि 400 का प्लस वोट पड़ा नहीं, 400 का प्लस आएगा। इसका मतलब ईवीएम पर उनका विश्वास है, तभी तो ईवीएम जहां बनती है वहां बीजेपी के आदमी पदाधिकारी लोग काम कर रहे हैं, सेटिंग अपने हिसाब से कर रहे हैं। इसलिए बार बार जो है मंत्री और पीएम तब कह रहे हैं कि 400 के पार प्लस आएगी दोस्तों। अगर आपको जनता विरोध कर रही है, पूरे देश की आवाज़, लोकतंत्र की आवाज़ है कि ईवीएम नहीं होना चाहिए, तो जब आप अच्छे हैं तो आपको ईवीएम बंद करके बैलेट पेपर चुनाव पर करिए और जीत जाइए। लेकिन ऐसा क्यों नहीं, यानी बैलेट पेपर पर चुनाव के लिए क्या दिक्कत है सरकार को, क्यों नहीं जो है बैन कर रही है? इसका मतलब कि उससे पूरा फायदा है। इसलिए कांग्रेस और बीजेपी कभी ईवीएम के खिलाफ नहीं जाएंगे, उनको उसी से फायदा है, तो क्यों बाहर जाएंगे मित्रों। आप समझिए कि ईवीएम पूरे देश विदेशों से बंद हो चुकी है, बैलेट पेपर पर चुनाव कराया जा रहा है। यहाँ जनता सड़क पर उतर है, जहाँ तक सुप्रीम कोर्ट के वकील जेल जा रहे हैं, उनको जेल कर दिया जा रहा है, अपनी आवाज़ नहीं कह पा रहे हैं। यानी क्या इतना तानाशाह हो जाने की जनता की आवाज़ ना सुने, सिर्फ अपने ही मन की बात सुने, अपने ही मन की बात करें, अपने ही मन की बात सुने। जनता की सरकार है, जनता की आवाज़ को सुनना होगा। तानाशाही इस लोकतंत्र में नहीं चलेगी। इसीलिए मोदी जी
बीजेपी सरकार चाह रही है कि अगर तिबारा अगर हम फिर 400 के प्लस जीत जाते हैं तो एकदम संविधान, जबकि सुप्रीम कोर्ट की वकील कह चुके हैं कि संविधान खतरे में है, लोकतंत्र खतरे में दोस्तों। जब न्यायालय की कुर्सी बैठने वाले जब इतना ऐलान कर दे हैं दोस्तों, तो इससे बड़ा जो है क्या प्रमाण चाहिए। और दूसरी बात, ईवीएम को कैसे हंग किया जाता है उसका भी प्रमाण सुप्रीम कोर्ट में रखा गया दोस्तों, लेकिन फैसला अभी क्यों नहीं, इसी महीने में क्यों नहीं? क्या फैसला चुनाव के बाद आएगी, या सीजीआई महोदय को उस फैसले वाली ब्रेंच से हटा दिया गया है? सुनने में आ रहा है उस ब्रेंच से हटा दिया गया है, लेकिन वो सुप्रीम कोर्ट के एकदम मुख्य हैं, उनको कौन हटाने वाला है? ये गलत न्यूज़ है, बिल्कुल ऐसा नहीं है। लेकिन सुनवाई पहले इसी महीने में होनी चाहिए, चुनाव आचार संहिता से पहले होना चाहिए। जो सरकार दावा कर रही है अगर जीत जाती है तो साफ पाप करके ईवीएम बंद करके चुनाव कराए, भले ही जीत जाए, लेकिन ईवीएम बंद करके तो देखे। जनता की जब ये आवाज़ है कि ईवीएम बंद हो जाना चाहिए, तो क्यों नहीं सरकार इस पर बैन लगा रही है दोस्तों? आपसे मेरा सवाल, अगर अच्छी लगी जरूर अपनी प्रतिक्रिया दीजिए और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए दोस्तों। अपने दोस्तों मित्रों को जरूर शेयर करिए। आप सभी को बहुत बहुत साधुवाद। जय संविधान, जय भारत का विज्ञान।